Now next example. In this example, we are discussing basic flavors or different flavors of logical operator respect to some combination of increment, decrement, logical or logical AND operations. In this case, we are testing basic behavior of logical operator. What do you mean by basic behavior? Basic behavior means just मैंने previous lecture of previous videos में explain किया था. In case of logical AND, अगर logical AND के case में first condition false है, then second condition never going to be tested. सेम एज इन केस ऑफ लॉजिकल और, अगर लॉजिकल और के केस में फर्स्ट कंडीशन ट्रू है, इन इस केस में कभी भी सेकंड कंडीशन चेक नहीं हुआ, या हाईएस्ट प्रायोरिटी और लिस्ट प्रायोरिटी, इन दैट केस बिफोर सॉल्विंग एनी एक्सप्रेशंस जस्ट अप्लाइंग प्रायोरिटी रूल्स. इन दैट केस इस गिवन एक्सप्रेशन के अंदर, नाउ वॉच दिस एग्जाम्पल, एग्जाम्पल थ्री. इन दैट केस टोटल इस एक्सप्रेशन के अंदर थ्री टाइप्स के ऑपरेटर्स इन्वॉल्व हुए हैं, increment, decrement, logical or logical AND. Which one will get highest priority is before solving any expression we must apply parenthesis. Because parenthesis apply करने के जस्ट बाद कोई भी expression easily evaluate करना possible. In that case, total इस expression के अंदर three operators available हैं, plus plus, next highest priority or sorry logical AND, next highest priority is taken by logical or. सबसे पहले parenthesis apply करेंगे for highest priority means plus plus. That one, what is the first operand for plus plus? X. In that case, plus plus के लिए first operand क्या, only X. In that case, plus plus Y and plus plus again X. Next one, second case में parenthesis apply किसके लिए करेंगे, logical AND के लिए. What is the first operand for logical AND? In that case, logical AND के लिए first operand क्या है, means किसी भी operator के लिए operand part consider up to least priority, जब तक highest priority operators found हो रहा है. Again apply, this is the first operand for logical AND, this is the second operand for logical AND. Next one, remaining part becomes first operand by default. This one is considered first operand for OR. This complete expression or logical AND expression will be becomes as a second part for logical OR. As the behavior of logical operators in case of OR, अगर first condition true then second condition test करने ही नहीं हो. First of all, before executing this program, we are allocating memory space for three variables. X, Y and Z. There are three variables, X, Y and Z. What is the default initial value of each variable is 1, 1. Next one, first one. First case में सबसे पहले OR के लिए test किया, first condition. इस case में देखा जाए तो second expression के अंदर highest priority किसका, अगर overall expression देखा जाए highest priority किसका है, plus plus operator का. लेकिन logical operators के case में किसी भी ऑपरेटर का सेकंड पार्ट तब तक एग्जीक्यूट नहीं हुआ जब तक फर्स्ट कंडीशन इवेल्युएट नहीं हो जाता. दिस इज द बेसिक बिहेवियर ऑफ लॉजिकल ऑपरेटर्स. इन दैट केस फर्स्ट वन, इस केस में इसका मीनिंग क्या है, एंड का या हाईएस्ट प्रायोरिटी का, या तो हाईएस्ट प्रायोरिटी ऑपरेटर्स एग्जीक्यूट नहीं होंगे, अगर एग्जीक्यूट होंगे जस्ट बिफोर लीस्ट प्रायोरिटी ऑपरेटर्स. क्लियर. इन दैट केस, इन केस ऑफ और ऑपरेटर सबसे पहले परफॉर्म क्या करें, प्लस प्लस एक्स. हियर प्री इंक्रीमेंट, प्री इंक्रीमेंट बिहेवियर के अकॉर्डिंग सबसे पहले x का वैल्यू रिप्लेस करेंगे और x में इंक्रीमेंट परफॉर्म होगा. सबसे पहले परफॉर्म क्या करें, अकॉर्डिंग टू प्री ऑपरेशन, पहले इंक्रीमेंट देन रिप्लेसमेंट. व्हाट इज द रिप्लेस्ड और रिप्लेस्ड वैल्यू ऑफ x, करंट वैल्यू. करंट वैल्यू बिकम्स 2, देयरफॉर 2 इज रिप्लेस्ड. जनरली और का बिहेवियर क्या, अगर फर्स्ट कंडीशन ट्रू है देन सेकंड कंडीशन टेस्ट होने की नीड ही नहीं होगी. मीन्स इस केस में 2 क्या, नॉन जीरो. नॉन जीरो मीन्स कंडीशन इज ट्रू, और कंडीशन ट्रू है तो इसका रिमेनिंग पार्ट मीन्स लॉजिकल और का सेकंड ऑपरेंड पार्ट इस केस में टेस्ट करने की नीड नहीं होगा. टेस्ट ही नहीं हुआ, और टेस्ट नहीं हुआ तो इस केस में वाई और एक्स में किसी भी टाइप का कोई भी इंक्रीमेंट परफॉर्म नहीं हुआ. ओनली एक्स में फर्स्ट टाइम इंक्रीमेंट परफॉर्म हुआ, ओनली वन टाइम, और वन टाइम इंक्रीमेंट. देयरफॉर इस करंट केस में फाइनली आउटपुट क्या आएगा, आउटपुट ऑफ दिस प्रोग्राम बेस्ड ऑन दिस प्रिंट एफ फंक्शंस डिस्प्लेड वैल्यू ऑफ एक्स इज 2, वाई इज 1, जेड इज ऑल्सो 1. दिस इज द आउटपुट ऑफ दैट प्रोग्राम. क्लियर. सेम एज अगेन वन मोर केस, एग्जाम्पल 4. इन एग्जाम्पल 4 अगेन डिक्लेयरिंग मेमोरी स्पेस फॉर एक्स वाई जेड.
What is the initial value of x, y, z? Initial value of x, y, z is 1, 1, 1 according to that expression. Next one. Before solving this expression, applying parentheses. Sabse pehle parentheses apply karo for highest priority expressions. In that case, plus plus will get high priority over the logical operator. Therefore, first plus plus ke liye operand kya hai? Only x. Next one, second plus plus ke liye operand part kya hai? Only y. Third plus plus ke liye isme operand part kya hai? Only plus plus z means z. नेक्स्ट वन रिमेनिंग केस क्या है एंड और तो सबसे पहले प्रायोरिटी किसके लिए अप्लाई करें एंड ऑपरेटर के लिए आफ्टर दैट और ऑपरेटर एंड के अकॉर्डिंग व्हाट इज द फर्स्ट ऑपरेंड फॉर एंड दैट वन व्हाट इज द सेकंड ऑपरेंड फॉर एंड सेकंड ऑपरेंड कब तक कंसीडर होगा हाईएस्ट प्रायोरिटी मींस और का प्रायोरिटी लिस्ट है इसलिए और ऑपरेटर और एक्सप्रेशन एंड ऑपरेंड का पार्ट नहीं होगा नेक्स्ट वन अब एंड के केस में ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन क्या नाउ दिस एक्सप्रेशन बिकम्स कंप्लीटली फर्स्ट ऑपरेंड टू द और एंड दिस एक्सप्रेशन बिकम्स सेकंड ऑपरेंड टू द और तो और के रिस्पेक्ट में सबसे पहले फर्स्ट एक्सप्रेशन या फर्स्ट ऑपरेंड सॉल्व करेंगे फर्स्ट ऑपरेंड मींस दैट वन कंप्लीट एक्सप्रेशन दैट कंप्लीट एक्सप्रेशन बिफोर दैट एंड इंटरनली एंड के रिस्पेक्ट में बात करें एंड के लिए फर्स्ट ऑपरेंड क्या है प्लस प्लस एक्स प्लस प्लस एक्स के अकॉर्डिंग सबसे पहले एक्स में इंक्रीमेंट होगा देन रिप्लेसमेंट नाउ रिप्लेस करंट वैल्यू ऑफ एक्स बिकम्स टू टू मींस कंडीशन इज ट्रू अगर एंड के केस में फर्स्ट कंडीशन ट्रू है देन चेक क्या हुआ इट्स सेकंड कंडीशन के अकॉर्डिंग अगेन क्या प्री इंक्रीमेंट इन वाई सबसे पहले परफॉर्म क्या हुआ इंक्रीमेंट इन वाई देन रिप्लेसमेंट वाज द रिप्लेस्ड वैल्यू ऑफ वाई करंट वैल्यू ऑफ y मीन्स 2 एंड के रिस्पेक्ट में फर्स्ट कंडीशन क्या है 2 सेकंड इज आल्सो 2 2 मीन्स नॉन जीरो एंड नॉन जीरो का मीनिंग क्या है c के अंदर ट्रू फर्स्ट इज ट्रू सेकंड इज आल्सो ट्रू देयरफॉर ओवरऑल रिजल्ट ऑफ दिस एंड एक्सप्रेशन इज आल्सो ट्रू ट्रू मीन्स 1 नेक्स्ट वन अब और के रिस्पेक्ट मत करो और का फर्स्ट पार्ट कैसा है ट्रू और का फर्स्ट कंडीशन ट्रू है देन सेकंड कंडीशन इसका टेस्ट ही नहीं होगा सेकंड कंडीशन टेस्ट नहीं होगा तो जेड में इंक्रीमेंट होने चांस है क्या नहीं तो करंटली जेड का वैल्यू अभी भी क्या फाउंड होगा एज अ 1 व्हाट इज द आउटपुट ऑफ दिस प्रोग्राम या प्रिंट एप के थ्रू एक्स एंड वाई एक्स वाई जेड के वैल्यू डिस्प्ले कराए व्हाट इज द डिस्प्लेड वैल्यू ऑफ एक्स वाई जेड वैल्यू ऑफ एक्स इज 2 वैल्यू ऑफ वाई इज आल्सो 2 वैल्यू ऑफ जेड इज 1 दिस इज द रिजल्ट ऑफ दैट एग्जांपल्स क्लियर